हेलो, लेट्स अनबॉक्स फॉक्सटेल विद मी। ओ नहीं, मेरे साथ नहीं, मेरी बहन के साथ, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा चुल थी। सो आई ऑर्डर दिस स्किन केयर। इसमें विटामिन सी ब्राइटनिंग सीरम देना, एंड आई गॉट दिस क्यूट ब्यूटीफुल कॉम। ये बहुत ज़्यादा क्यूट था। और फिर ये ओवरनाइट ग्लोइंग मास्क, इसके रिजल्ट तो अब मैं लगाने के बाद ही आपको बताऊंगी, बट इनकी पैकेजिंग इतनी प्यारी, इतनी सुंदर थी। देन आई गॉट मैट सनस्क्रीन SPF 70 एंड वन मिनी सनस्क्रीन फ्री। दिस इज सेरामाइड हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर, एंड ये था इतना लंबा बिल। आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।